मतलब बराबर आपको धीरेन्द्र शास्त्री से परेशानी होता है क्या? धीरेन्द्र शास्त्री से दिक्कत नहीं है, पाखंडवादी सोच से दिक्कत है, अंधविश्वास से दिक्कत है। इलाज डॉक्टर करेगा, कोई बाबा पर्ची निकाल के इलाज नहीं करता भैया। मुझे बता दो कौन सा बाबा इलाज करता है? एक यूपी में पकड़ा गया था ना बाबा, भोले बाबा के नाम से था बाबा, कितने लोग मर गए उसमें पता है ना। दौड़ा गया, बाद में बाबा गायब हो गया। और एक राम रहीम था, एक आशा राम रहीम था। जब भी चुनाव हो पेरोल पे बाहर आ जाए भैया, क्या मैं इन ढोंगी पाखंडियों को बोलूं? अब तो लगता है इनके बारे में बोल के ना अपनी जुबान खराब कर रही हूँ, और कुछ नहीं है।